अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खानेवाल मोटर्स। आज आप दोस्तों के लिए लेकर आए हैं अलगाजी 65 HP मॉडल, लोकेशन, प्राइस सब कुछ आपको बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हर नए आने वाले ट्रैक्टर की वीडियो आपको मिलती रहे। सबसे पहले आप फ्रंट लुक देख लें, कंडीशन आपके सामने है, बिल्कुल जेन्युइन कंडीशन में फ्रंट लुक है, आप चेक कर सकते हैं, अच्छी कंडीशन है। और उसके बाद आपको राइट साइड दिखाएंगे, राइट साइड का पूरा रिव्यू करवाएंगे और बाकी जो मालूमात है वो भी देंगे। आगे चल के टायरों की कंडीशन भी आपको बताएंगे। शो का कलर भी आप चेक कर सकते हैं, कंडीशन आपके सामने है शो की कलर की, वो आप देख सकते हैं। उसके बाद फ्रंट टायर की बात करें तो फ्रंट टायर भी आप देख सकते हैं, रिम की कंडीशन अच्छी कंडीशन है। फ्रंट टायर तकरीबन आधे टायर हैं, आप चेक कर सकते हैं, आधे से ज़्यादा ही हैं, तकरीबन 10 का आने बनते हैं टायर, फ्रंट टायर। उसके बाद शो का कलर, पेटी का कलर भी चेक कर लें, ये है जी पूरा पेटी का कलर, आप चेक कर सकते हैं, कंडीशन आपके सामने है। 2004 का मॉडल है। और गियर बक्से वाला एरिया भी देख सकते हैं, अच्छी कंडीशन में है, ये देख लें जी गियर बक्से वाला एरिया। और उसके बाद जो है बैक टायर की, बैक रिम की दिखा देंगे, बैक टायर भी आपको दिखा देंगे, बैक हिस्सा भी दिखाएंगे। यह है जी बैक हिस्सा, कंडीशन आपके सामने है, बैक हिस्सा भी चेक कर सकते हैं। बैक टायर की बात करें तो वो भी अच्छी कंडीशन में, तकरीबन 12 आने बैक टायर हैं, बिल्कुल अच्छी कंडीशन में बैक टायर चेक कर सकते हैं, बैक टायर 12 आने तकरीबन। और उसके बाद जो है लेफ़्ट साइड से भी आपको दिखाएंगे लेफ़्ट साइड की कंडीशन। और मालिक की डिमांड भी मुनासिब है, 2004 का मॉडल है, ये देख सकते हैं। लेफ़्ट साइड का टायर, रिम की कंडीशन आपके सामने है, अच्छी कंडीशन में है। रिम की किनारियाँ भी आप चेक कर सकते हैं, कंडीशन बिल्कुल साफ़ सुथरी है। और लेफ़्ट साइड से लुक देख लें ट्रैक्टर की, अच्छी है। अगर कोई भाई लेना चाहता हो तो मालिक का रब्ता नंबर दिया जा रहा है, उस नंबर पर रब्ता करें, प्राइस मुनासिब है। ये देख लें जी गियर बक्से वाला एरिया, पेटी का कलर चेक कर सकते हैं, कंडीशन आपके सामने है, अच्छी कंडीशन है। और पेटी का कलर भी है, इंजन का भी देख सकते हैं लेफ़्ट साइड से, वो भी आप देख लें, कंडीशन आपके सामने अच्छी कंडीशन में है। अगर कोई भाई लेना चाहता हो तो मालिक का रब्ता नंबर दिया जा रहा है, उस नंबर पर रब्ता करें। और मुनासिब डिमांड है, 5,50,000 रुपये इसकी डिमांड है। अगर कोई भाई लेना चाहता हो तो रब्ता करें।